Another day, another story. Some remedy for cough are. गर्म पानी में शहद और नींबू का रस मिलाकर पीना। गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा नींबू का रस मिलाकर रोजाना पीने से खांसी में आराम मिलता है। अदरक का रस। अदरक के छोटे टुकड़ों को पीसकर उनसे रस निकालें और इसे शहद के साथ मिलाकर पीने से खांसी का नियंत्रण होता है। हल्दी वाला दूध। 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाएं और रात को सोने से पहले पिएं। यह खांसी को कम करने में मदद करता है। पुदीना का चाय। पुदीना की पत्तियों को उबालकर चाय के रूप में पीने से खांसी से राहत मिलती है। मुलेठी के पान। मुलेठी के पानों को चबाकर रोजाना प्रयोग करने से खांसी कम होती है।